आज हम आपको न्यू लॉन्च होने वाली Redmi Note 12 5G के बारे में बताएंगे, जो इंडिया में 15 जनवरी को लॉन्च किया जाएगा। इस फ़ोन में कई सारे कलर उपलब्ध है। इस फ़ोन के अनबॉक्सिंग के बारे में जानते हैं। इसमें आपको एक लीड पैकेट के साथ ट्रांसपेरेंट कवर मिलता है जो अच्छी क्वालिटी का है। इसके बाद इसमें आपको डॉक्यूमेंट गाइडेंस मिलते हैं। इसमें एक सिम इजेक्टर पिन मिलता है, एक चार्जर मिलता है जो 3.3 वोल्टेज का सुपर चार्जर है। चार्जर के साथ सी टाइप केबल मिलती है। अगर डिस्प्ले की बात करें तो 6.67 इंचेस का सुपर डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो कि इसके लुक को और ख़ास बनाता है। इसके एंड्रॉयड वर्जन की बात करें तो MIUI 13 का एंड्रॉयड 12 वर्जन देखने को मिलता है। प्रोसेसर स्नैपड्रैगन 4 जनरेशन फर्स्ट का देखने को मिलता है, जो काफ़ी अपग्रेडेड है।